हेलो एवरीवन, हम हैं जीते सिस्टर। तो आज हमें कुछ यूनिक खाने का मन किया। इसके लिए हमने मैश पोटैटोस में थोड़ा कॉर्न स्टार्च डाला, फिर इस मिक्सचर को कुछ देर के लिए रेस्ट करने दिया। उसके बाद हमने कुछ सूजी को रोस्ट कर लिया। फिर ये रोस्टेड सूजी को हमने अपने मैश पोटैटो में डाला और देखो अपना कितना अच्छा सा ब्यूटीफुल सा डो बन गया है। और सीजनिंग के लिए अपने फेवरेट इंडियन स्पाइसेस। इसके बाद हम अपना मैश पोटैटो का मिक्सचर लेंगे और इसे फ्रेंच फ्राइज का शेप देंगे और ऊपर से कॉर्न स्टार्च छिड़कना मत भूलना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। फिर इसके बाद हम अपने फ्रेंच फ्राइज को गरम गरम तेल में डालेंगे जिससे कि ये क्रिस्पीली फ्राइड हो जाएंगे। बाय द वे 7 out of 10 ही रेसिपी है। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय।